Please like and subscribe my channel for more videos. Hello guys, today I am going to share you a review of Professional 3-in-1 Hair Care Styler which is of Rock and Light company. So ये मुझे आज ही डिलीवर हुआ है और ये एक मशीन है जो 3-in-1 है जिसमें कलर मिलेगा, स्ट्रेटनर मिलेगा और क्रिम्पर भी मिलेगा. सो लेट्स ओपन इट और देखते हैं कैसी है. सो पैकेजिंग वाइज इट्स अमेजिंग. पिंक और वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में है जो कि बहुत अच्छा दिख रहा है. इसके साथ मुझे एक इंस्ट्रक्शन पेपर मिला है जिसमें सारी डिटेल्स लिख रही हैं कि ये कैसे यूज़ कर सकते हैं, किस हीट पर यूज़ कर सकते हैं. सो ओपन इट. तो इसकी वायर की लेंथ बहुत अच्छी है, हम काफ़ी दूर इसे प्लग करके इसे यूज़ कर सकते हैं. और कलर है इसमें, स्ट्रेटनर है, क्रिम्पर है, एक बटन दे रखा है जिससे हम इन्हें ऑपरेट कर सकते हैं. हम इसको यूज़ कर सकते हैं. इसमें साथ ही साथ एक ऑन ऑफ़ के लिए भी बटन दे रखा है कि हमें प्लग को ना छेड़ना पड़े, हम यहीं से इसे यूज़ ऑन ऑफ़ कर सकते हैं. और मैंने इसको यूज़ किया था, मुझे बहुत अच्छा लगा और कल बहुत अमेजिंग दिए थे. मैं एंड में आपको दिखाऊंगी क्या रिज़ल्ट दिया था. और इसका जो एंड में रोटेटनर है, ये जो रोटेट करता है ये 360 डिग्री करता है जिससे आपको इसे यूज़ करने में बहुत आसानी रहती है. हैंड अच्छे से यूज़ कर. मैंने इसे परचेज़ किया था अमेज़ॉन से 828 रुपीज़ का. और दैट्स अ रिज़ल्ट. स्ट्रेटिंग मस्त, कर्लिंग मस्त. आई जस्ट लव इट. आप इसे बिल्कुल ले सकते हैं. थैंक यू फॉर वॉचिंग.